नंबर 1, धुलने के बाद बेडशीट को ऐसे फोल्ड करो और उसी सेट के पिलो कवर के अंदर रखकर फोल्ड करके रखो। अब सब कुछ एक साथ साफ सुथरा और ऑर्गेनाइज रहेगा। नंबर 2, अलमारी में जगह कम है, जैकेट वाले हैंगर में 2 क्लिप लगाओ और पैंट उसमें टांगो। अब एक ही हैंगर में 2 कपड़े आसानी से आ जाएंगे। नंबर 3, प्लास्टिक बोतल को ऊपर से चीरा लगाओ, फिर छेद करके हर पाइप में धागे का रोल डालो और बोतल उठाकर ढक्कन लगा दो। अब हर धागे के पास छोटा छेद बनाओ, धागा निकालना बहुत आसान हो जाएगा। नंबर 4, कोना साफ करना मुश्किल लगता है, हेयर ड्रायर को ऐसे इस्तेमाल करो, वैक्यूम क्लीनर जैसा काम करेगा और हर कोना आसानी से साफ हो जाएगा। नंबर 5, पुराने हैंगर को ऐसे मोड़ो और उस पर प्लास्टिक बैग चढ़ा दो, कहीं भी टांग दो, हल्का फुल्का कचरा आसानी से डाल पाओगे।